उफान पर है। बारिश का वहां कहर टूट पड़ा है और कई शहर, कई गांव, लाखों लोग बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। मुख्यमंत्री दौरा कर रहे हैं, प्रधानमंत्री ने भी मदद का वादा किया है, आपदा प्रबंधन की टीम जुट गई है, लेकिन बाढ़ की तबाही का अंदाजा जितना हम समझ रहे हैं उससे कहीं ज्यादा है। मनीष कुमार की ये रिपोर्ट। पश्चिम बंगाल से लगा बिहार का कटिहार जिला। लगातार बारिश के बाद आई बाढ़ का पानी इस तरह तटबंध को तोड़कर निचले इलाकों में घुस गया। नेपाल में भारी बारिश के बाद महानंदा नदी में बाढ़ से 4 जगह तटबंध टूट गए, जिससे 6 ब्लॉक्स प्रभावित हुए हैं। निचले इलाकों में पानी भर गया है। करीब 10 लाख लोग इस बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। उनके हालात यहाँ पानी को देखकर पता लगाए जा सकते हैं, जो पुल के ऊपर बह रहा है। और ये हाल कटिहार से लगे पूर्णिया जिले का। गांव के गांव पानी में डूबे हुए हैं। हम फिलहाल पूर्णिया किशनगंज पर ये दिघी पुल है, यहाँ पर पूरा यातायात को जो है अभी रोका गया है, क्योंकि ये जो आप देख सकते हैं कि पानी की फोर्स के कारण जो है यहाँ पर किस तरीके से कटाव हो रहा है और कटाव जो है वो बढ़ता जा रहा है। इसलिए दोनों तरफ से पुलिस और प्रशासन ने जो है ट्रैफिक को रोका हुआ है। हालांकि एक और ऊपर में पुल है, लेकिन फिलहाल किसी भी गाड़ी को यहाँ पर आने जाने नहीं दिया जा रहा, जिससे कि आप कह सकते हैं कि जो नॉर्थ ईस्ट या बंगाल के जो इलाके हैं उनसे जो रोड का जो संपर्क है, पहले से रेलवे संपर्क जो है किशनगंज और